So what we have done yesterday, I am audible to you? Am I audible to you, everyone? Okay, Somal, I have seen you. So bete, we have done natural resources, then we have done exhaustible, inexhaustible, the students were entering, exhaustible, renewed and non-renewable, and then fossil fuel. Now first fuel we are going to study is coal. ठीक बेटे, कोल अगर आपने देखा हो घरों में इन द फॉर्म ऑफ कोक इट इज प्रेजेंट. कोल किस कलर का होता है? वी नो इट इज हार्ड एंड ब्लैक इन कलर, है ना? वी नो दैट इट इज हार्ड एंड ब्लैक इन कलर. नाउ हाउ दिस कोल इज फॉर्म्ड, है ना? अगर देखें तो ये कोल कैसे बना. कोल अभी हमने कल भी किया व्हेन वी हैव स्टडीड अबाउट द फॉसिल फ्यूल. तो हमने फॉसिल के बारे में क्या बोला? They are formed by dead and decayed matter of plant and animal, so as the coal form. तो एक chemical process होता है, that is slow chemical process of conversion of dead vegetation, means only dead plants. Dead vegetation means only dead plants. ठीक है? कब? Under the influence of high temperature and pressure, and this whole process is known as carbonization. Carbonization में क्या हुआ? हमने कल पढ़े fossil. Fossil कैसे बने थे? ठीक है? जब dead plants और animal की decaying हुई under high temperature and pressure. Carbonization जो term है बेटे, basically we are using only and only for the coal. क्योंकि कोल में ज्यादा कॉन्टेक्ट किसका होता है बेटे? कार्बन का. तो इसलिए ये जो कार्बनाइजेशन है, वी आर यूजिंग दिस टर्म ओनली फॉर द कोल. दिस इज इन द केमिस्ट्री, इट इज अ केमिकल प्रोसेस. क्योंकि नई चीज केमिकल थिंग इज फॉर्म, दैट इज कोल. फ्रॉम वेयर इट इज फॉर्मिंग? ठीक, इट इज फॉर्मिंग फ्रॉम डेड वेजिटेशन. इट इज फॉर्मिंग फ्रॉम बेटे डेड वेजिटेशन. हाउ? जो भी डेड प्लांट्स हैं वो अंडर हाई टेम्परेचर एंड अंडर हाई प्रेशर. तो दिस होल प्रोसेस इज नोन एज कार्बनाइजेशन. ठीक बेटे, अब हमें पता है. इफ आई एम टेलिंग यू द यूजेस, यू कैन टेल मी ऑल्सो द यूजेस. In Punjab, there is a thermal plant, you know. There coal is used, hai na, in Punjab, in Bathinda. There is a thermal plant, jisme se electricity produce hoti hai. To coal kahan use hua? Jahan pe electricity produce karne ke liye. You have seen Milkha Singh, the movie known as Milkha Singh. To aapne wahan pe dekha hoga, train mein coal use kar rahe hain, hai na? To run the trains, it can be used. पुराने जमाने में जब, अभी तो एलपीजी है, तो ये कोल की अंगीठियां बालते थे किचन्स में कुकिंग पर्पसेस के लिए. चूल्हास जो यूज होते हैं, दैट इज आल्सो यूज ऑफ कोल, आई कैन से. तो कोल कहाँ कहाँ यूज हो सकता है आपको लिखने की जरूरत नहीं है, जस्ट थिंक अबाउट इट. वी हैव सीन अ मूवी, याद करना एग्जाम में, दैट इज यू कैन राइट यूर सेल्फ इन थर्मल इंजन्स. हम पंजाब में रहते हैं, हमारे पास तो थर्मल प्लांट है इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए. तो देयर कैन बी यूज इन द थर्मल प्लांट्स, इन द चूल्हास. हाँ, रेलवे इंजन, वेरी नाइस. यू कैन से रेलवे इंजन टू प्रोड्यूस स्टीम, टू रन द इंजन. वही बात है रेलवे में, वेरी नाइस. तो इंडस्ट्रीज में भी यूज होता है. कुछ केमिकल सब्सटेंस है बेटे. ये क्या है? कोल. एक्चुअली कोल इज अ कार्बन. Yes, like Chula Rhythm, you are absolutely right. Coal क्या है? Carbon है. तो chemistry में कुछ compound है, जैसे कि toluene, naphthalene, ऐसे compound बनाने के लिए. Toluene, phenol, ये chemistry में आगे करोगे आप. तो ऐसे compound बनाने में coal use होता है. ठीक है? Just I am sharing my screen, you show the PPT now. कि यू कैन रिकॉल द प्रीवियस वन एंड यू कैन ऑल्सो डू द न्यू वन. ओके, सो कोल वी हैव डन बेटे. कोल इज हार्ड.
So this all we have done yesterday. Why it is running so much? What is happening to it? So it is visible to you now? Yes. ठीक. So बेटे it I have told you it is hard and a black in color and we know all that this is a fossil fuel. So it is in India. It is found in Bihar, Jharkhand and West Bengal and Odisha. तो हमने अभी कहा कि कैसे बनता है. It is formed by dead vegetation. It is formed by बेटे dead vegetation. Okay? Under the influence of high temperature high pressure and this whole process is known as carbonization. ठीक. कोक में सर्टेनली सबसे ज्यादा क्या होगी कार्बन. उसके अलावा बेटे हाइड्रोजन ऑक्सीजन and small quantity of nitrogen and sulfur. ठीक है. Got the point? So what is carbonization? You should know. It is a chemical process. You will write it is a chemical process of converting dead vegetation into what we are studying about coal under the influence of high temperature and pressure. Okay? ठीक बेटे. Now let us see how the coal is formed. अब पुराने जमाने में बहुत 6 millions and millions of year ago, I can say 300 millions of year ago, क्या हुआ? जो dead plants थे, vegetation थी, ठीक है? Earthquake और volcanoes आने के कारण ये soil के अंदर buried हो गए. बरीड हो गए वहां पे. ना कोई ऑक्सीजन थी. देयर इज लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन क्योंकि वो सॉइल में अंदर धस गए. देयर इज हाई प्रेशर देयर. अंदर की तरफ गर्मी भी बहुत है तो देयर इज हाई प्रेशर देयर. तो ये जो डेड रिमेन्स ऑफ एनिमल्स एंड प्लांट हैं इट इज कन्वर्टेड इनटू पीट ऑयल फर्स्ट, पीट कोल फर्स्ट. ठीक है. इट हैज कार्बन less than 60%. It has carbon bete less than 60% and you can see then peat oil jo hai bete aur compress hua to isme kisme change ho gaya lignite mein. Peat is change into lignite. Ab isme carbon content aur bhi badh gaya. It is 60 to 70%. मतलब 10% increase हो गया. One is 60% and then it has become 70%. Then और compress हुआ तो it was changes into bituminous coal. उसमें 10% और बन गया and then finally it will change into anthracite. जिसमें बेटे 90% ऑफ द कार्बन कंटेंट हो गया. तो ये कहां से कहां में चेंज हुआ? बहुत 300 मिलियन ईयर अगो द प्रोसेस ऑफ कार्बनाइजेशन बिगन. दैट इज चेंज ऑफ कोल इनटू चेंज ऑफ द डेड एंड डिके मैटर इनटू द कोल. ठीक. तो सबसे पहले द कोल वी गॉट इज पीट कोल. It has 60% of the carbon content. Now again high temperature and high pressure. Pressure, high temperature and pressure bete aur increase hua. So peat is being changed into lignite.
Now we have got lignite. ठीक है. नाउ द कोल कंटेंट 10% 60 से 70% के बीच में इट इज चेंज्ड. ठीक है बेटे. देन इट इज बिटुमिनस कोल. अगेन द टेम्परेचर एंड द प्रेशर इज इंक्रीज एंड नाउ द कार्बन कंटेंट इज अगेन इंक्रीज. ठीक है बेटे. इट इज बिकमिंग नाउ 70 to 80%. ओके 70 to 80%. नाउ आई एम राइटिंग हियर. फ्रॉम हियर अगेन टेम्परेचर एंड प्रेशर इज इंक्रीज एंड इट इज चेंज इंटू एंथ्रासाइट. It is changed into anthracite, and from 70 to 80% of the carbon, now you got 90% of the carbon content. 90% of the carbon content. Okay. ठीक. तो जब प्रोसेस शुरू हुआ बेटे, अगेन आई रिपीटिंग द कार्बनाइजेशन प्रोसेस, द कन्वर्जन ऑफ डेड वेजिटेशन दैट इज डेड प्लांट इनटू द कोल, इट टेक्स 300 million years. एंड बाय इंक्रीजिंग द टेम्परेचर एंड प्रेशर स्टेप बाय स्टेप वी गॉट 4 वैरायटी ऑफ कोल, स्टार्टिंग फ्रॉम द कोल विच हैव 60% ऑफ द कार्बन. At the end, we got anthracite, which have 90% of the carbon. So from 60 to 90, we have reached. So got the point? The process started million and million years ago. हमें इतना देखो, coal we are using in the thermal plant. It is a fossil fuel. और ये एक दिन खत्म हो जाएगा फिर से. We have to think about कि other source की हमने electricity. अभी हम भागरा नंगल डैम में वाटर इज यूज्ड फॉर प्रोड्यूसिंग इलेक्ट्रिसिटी. ठीक है. तो अदर सोर्सेज भी देखी जाती है, मगर कोल एज इट इज अ फॉसिल फ्यूल इट विल बी यूज्ड अप वन डे. अब जब ये कोल हम अर्थ क्रस्ट से लेके आए तो इसके हमने यूजेस देखे, उसके बाद इसकी यूजेस क्या हैं तो मैंने आपको बताया. अब ये कोल की यूजेस क्या हैं, रेलवे इंजन्स में स्टीम प्रोड्यूस करने के लिए यूज होता है. अभी आपने आप लिखना, डोंट ऑलवेज व्हाट द टीचर इज राइटिंग इन द बोर्ड, जस्ट यू आर साइंस स्टूडेंट, यू हैव अ साइंटिफिक ब्रेन, तो आप खुद सोचा करो ऐसी ऐसी चीजें. कोल अगेन आई रिपीटिंग इन द फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, वी हैव थर्मल प्लांट्स टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, इन द विलेजेस दे आर यूज, इन द चूलास, इन द इंडस्ट्रीज they are used to form certain chemicals like naphthalene, phenol or toluene, and finally the destructive distillation. What is distillation bete? Anyone knows what is the process known as distillation? Iron trains, they are used definitely bete. Destructive distillation as such, it is not in your syllabus, but to give you the knowledge about the different product obtained after the destructive distillation of coal, that is we are getting coke or coal tar or a gas. Distillation, purifying of water, very nice, very nice. But distillation actually process hota hai जब आपके दो चीजें आपस में मिक्स हो, उनको अलग अलग करना हो. ठीक है. द नाइन्थ स्टैंडर्ड यू विल सी, जैसे कि अब मैं आपको अल्कोहल और वाटर मिक्स करके दे दूं, ठीक है, अल्कोहल और वाटर मिक्स करके दे दूं, तो आपको मैं बोलूंगी अलग अलग करो, पहले समझो, डोंट राइट. तो यू विल डू डिस्टिलेशन, वो अलग अलग किस प्रिंसिपल्स पे होंगे, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा. अब मान लो अल्कोहल 78 डिग्री पे बॉइल हो रहा है, ठीक है, और वाटर 100 डिग्री पे बॉइल हो रहा है,
अब आपने हीटिंग करी तो ये जल्दी इवेपोरेट कर जाएगा. जस्ट इट इज नॉट कमिंग इन एग्जाम, जस्ट लिसन टू मी, डोंट राइट ऑलवेज यू आर राइटिंग. ये 100 डिग्री पे ये जल्दी से इवेपोरेट नहीं होगा. अब दोनों को मैंने मिक्स करके दे दिया बेटे. अब जो चीज़ जल्दी इवेपोरेट हो जाएगी वो आपको इन द फॉर्म ऑफ वेपर्स ऊपर जल्दी उठ जाएगी, यू कैन कंडेंस इट, ठीक. और जो जल्दी इवेपोरेट नहीं करेगी वो नीचे रह जाएगी, वहाँ ही रह जाएगी. तो ये दोनों कॉम्पोनेंट अलग अलग हो गए. डिस्टिलेशन इज द प्रोसेस टू रिकवर डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स. अब डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन जब हम वर्ड यूज करते हैं कि किसी सब्सटेंस को डिस्ट्रक्ट करना, खत्म करना, किसकी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन कर रहे हैं हम? कोल की. किसकी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन कर रहे हैं बेटे? कोल की. जब कोल को हम हीट करेंगे तो कोल के अंदर जो कंपोनेंट छुपी हुए हैं उसमें से कोई लिक्विड छुपा हुआ है, कोई गैस छुपी हुई है या कोई सॉलिड छुपा हुआ है, वो तीनों कंपोनेंट अलग अलग हो जाएंगे. हमने डिस्ट्रक्ट कैसे करना? उसको हीट करके, ठीक है. मतलब जब हम कोल की हीटिंग करेंगे हाई टेम्परेचर पे, कोल की जब हम हीटिंग करते हैं हाई टेम्परेचर पे, कोल की हीटिंग करेंगे बेटे हाई टेम्परेचर पे, तो क्या होगा? ये टूटेगा, गिविंग अस डिफरेंट काइंड ऑफ कॉम्पोनेंट. तो दिस इज ऑल, इट इज नोन एज डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन, एंड वी आर गेटिंग डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स फ्रॉम इट. एंड विल स्टडी अबाउट दिस कॉम्पोनेंट, द यूजेज ऑफ द कॉम्पोनेंट. एंड नाउ आई एम शेयरिंग माई स्लाइड अगेन. So after the formation of the coal, so we have studied different type of coal. Now let us see the destructive distillation. Just listen to me, it will not be coming in exam ki hum different component ke bare mein aage humne study karni hai. To isliye dekho dhyan se, we have taken, we can see, where is my annotation? So it is seen to you bete, all of you, just see it. You can see here burner and a powder coal we have taken in a tube, and it is boiling tube is closed. Jab ye tube ko garam kiya gaya coal ko, to ye dekho ek tube hai jo ki boiling tube hai. Uske baad yahan se C mein gaya, C se B mein gaya. बी में आप देखो टू टाइप ऑफ लिक्विड आर रिटर्न. वन इज नीचे की तरफ कोल टार एंड ऊपर की तरफ इट इज रिटर्न अमोनिकल लिक्वर. व्हाट इज अमोनिकल लिक्वर? इट इज नथिंग बट अमोनिया डिसॉल्वड इन वाटर. ठीक, इसका कोई काम नहीं है. हमने नीचे कोल टार देखो. बेसिकली देयर आर थ्री कॉम्पोनेंट विच यू विल स्टडी. वन इज कोक, one is coal gas, and one is coal tar. So after destructive distillation of coal, you will get coal tar, and you will get coal gas. Gas, no doubt, will be evaporating see in the D tube. There is a coal gas coming out. Coal tar, it is in B tube. We can see it is there only, which is in the form of liquid. And now where is coke? Jo coal ko burn karne ke baad tube A mein hi reh jayega bete, that is coke. This is the solid form. This is the solid form. So you have coal, you have heated that coal. After heating the coal, you are getting three component. One is a solid, one it is a liquid, and one is a gas. A solid component, it is remaining in the boiling tube itself, and coal gas will be evaporating.
and coal tar, it is beneath the ammonical liquid which is obtained in the tube B. So got the point bete? Coal tar bete liquid, it is liquid. So three component, one is coke, one is coal tar, one is coal gas. Ammonia, ammonia is a base you will studying in the higher standards. This is ammonia. Ammonia is a gas which is when dissolved in the liquid, it is called ammonical liquid. Yet we are studying like a base. Ammonia ko jab water mein daloge, so you will get a base that is ammonium hydroxide. You will not do. Will doing chemistry in the higher standard, then I'll teach you. Okay? So ammonia is kind of a base you can say for you, which when dissolved in water, it can give ammonium hydroxide. Okay? Coke is I R. बेटे कोक जब आप कोल को हीट किए ट्यूब में यू आर हीटिंग कोक कोल जो रिमेनिंग सॉलिड पोर्शन रह जाएगा कुछ लिक्विड की फॉर्म में नीचे कंडेंस हो जाएगा कुछ गैस की फॉर्म में ऊपर इवेपोरेट हो जाएगा और जो रिमेनिंग रह जाएगा दैट इज कोक. ये जो कोक मिलेगा वो एक सॉलिड है जो कि पोरस होगा जिसमें होल्स होंगी ग्रेश ब्लैक कलर का होगा और इसमें 98% ऑफ कार्बन होती है. ठीक है, कंसिस्ट ऑफ 98% ऑफ द कार्बन. ओके, नाउ आई एम शेयरिंग द स्लाइड अगेन टू यू सो यू कैन सी इट. ठीक, सो वी हैव थ्री कंपोनेंट, सॉलिड इज अ कोक, लिक्विड इज अ कोल टार and gas is a coal gas. Theek bete, coke, coal gas and coal tar. So first component we are studying is coke. So as it is written also, you are almost purest form of carbon. It has 98, only 2% carbon nahi hai, 98% of carbon is there in it. Theek bete, it is 98% of carbon and as it is obtained from coal itself, so it will be also black in color, black in color. But it has holes, that is why it is known as porous. Pores. Porous क्या होती है जिनमें pores होती हैं. ठीक है, and जब ये burn करते it doesn't give any kind of smoke. ये ज्यादातर इसकी जो use है ये किसमें है, steel industries में या iron या steel industries में to heat the furnace. फर्नेस बड़े बड़े भट्टे होते हैं जिनको हीट करने के लिए कोक की यूज करा जाता है स्टील एंड आयरन इंडस्ट्रीज में. ठीक, अब जब हम 10th स्टैंडर्ड में होंगे तो यू विल लर्न अबाउट एक्सट्रैक्शन. तो इट इज यूज्ड इन स्टील एंड आयरन इंडस्ट्री. ओके, सेकेंड it is used as reducing agent. Reducing agent, reducing agent kya hota hai bete, we study in the higher standard. Jo reduce kar, reduce kaise karta hai ki ye carbon ke sath combine hoke carbon monoxide bana leta hai. Theek hai, carbon oxygen ke sath combine karke carbon monoxide bana leta hai aur jo iron hai iron se oxygen kheench leta hai. आयरन से ऑक्सीजन खींच लेता है कि हमें आयरन मिले. गेटिंग माई पॉइंट, सो दीज आर सम ऑफ द यूजेस ऑफ द कोक. अगेन आई रिपीटिंग, व्हेन वी विल डू बेटे डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ द कोल,
we will be getting three component. One is solid, other one is liquid, and third one is a gas. The solid component is known as coke. The coke component has 98% of the carbon, and it is black, tough, and porous in nature. Okay, and it is used as a fuel. Heat करने में use होता है blast furnaces को. In case of steel and iron industry, it is used in the extraction of the metal. Extraction क्या होती है बेटे? Extraction is जो भी हमारे environment में metals मिलते हैं, gold या जो हम डालते हैं platinum, वो हमें noble metals हैं, वो as such हमारे atmosphere में पड़े हैं. मगर जो आयरन जैसे मेटल्स हैं, जो आयरन जैसे मेटल्स हैं वो क्या हैं? एज सच नहीं पड़े. ठीक, आयरन जैसे मेटल एज सच हमारी एटमॉस्फेयर में नहीं पड़े, वो ऑक्साइड की फॉर्म में, दे आर प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ ऑक्साइड्स. तो अगर हमने उन ऑक्साइड्स में से आयरन लेना है, जैसे आयरन है, आयरन ऑक्साइड के साथ लगी हुई है, आयरन ऑक्साइड के साथ लगी हुई है, दिस यू विल बी डूइंग इन द हायर स्टैंडर्ड्स. अब इसमें से अगर हमने मेटल को अलग करना, ऑक्सीजन को अलग करना है और मेटल को अलग करना है, तो हम क्या करेंगे? कार्बन डाल देंगे. अब ये कार्बन क्या करेगी, ये कोक क्या करेगी, इस आयरन में से ऑक्सीजन खींच लेगी. इस आयरन में से बेटे ऑक्सीजन खींच लेगी. जब आयरन ऑक्सीजन के, ये कार्बन जो है वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाएगी, तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड बन जाएगी और आयरन हमारी क्या हो जाएगी, अलग हो जाएगी. ठीक है, जो एक्सट्रैक्शन होती है, जब भी एक्सट्रैक्शन में ये कोक डाल दी जाती है, क्योंकि कोक 90% ऑफ कार्बन लेके, कार्बन है इसके पास. अब ये जो मेनली तो हमने क्या डाली, कार्बन. कार्बन ऑक्सीजन को अपनी तरफ खींचेगी, खुद क्या बन जाएगी, कार्बन मोनोऑक्साइड. फर्दर ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होके, फर्दर ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होके आगे कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगी. अब ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या, ये दोनों गैसेज ही हैं, ये दोनों इवेपोरेट कर जाएंगी. दिस बोथ विल बी गेटिंग इवेपोरेटेड. ठीक है, दिस बोथ विल बी गेटिंग इवेपोरेटेड. हमें क्या मिल जाता है, प्योर मेटल, दैट इज कॉल्ड एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स. एंड दिस इज डन, यू विल डूइंग इन द क्लास 10th, व्हाट इज एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल. I am sharing the slide again. Just see it. ठीक है, तो दीज आर द यूजेस ऑफ द कोक. यू कैन सी अगेन, इट इज ऑलमोस्ट प्योर ऑफ फॉर्म ऑफ द कार्बन. इट इज टफ, ब्लैक एंड पोरस. ठीक है, वी हैव डन, कैसे ऑब्टेंड हुआ, जब हमने हीट किया. And it consists of 98% of the carbon. Fuel की तरह act करता है, reducing agent की तरह act करता है, हमें extraction में help करता है. Now you are cleared with the term what is extraction. Furnace क्या होते हैं, भट्टी, गरम गरम, जिसमें हम as a fuel इसको देते हैं. So next is coal tar. अब coal tar क्या बोला था, coal tar is a liquid बेटे. Coal tar is a liquid that is very much viscous. Viscous का मतलब होता है गाढ़ा. Coal tar. Now what is coal tar? Again I am stopping my screen. First understand, then I'll share the slide. Coal tar एक बेटे black viscous liquid है, जिसकी बहुत ही गंदी स्मेल है. इट हैज वेरी वेरी बैड स्मेल. ठीक, इट इज ब्लैक विस्कस लिक्विड. ठीक है, इट इज अगेन अ लिक्विड. इट इज ऑल्सो, वी नो दैट इट इज ऑब्टेन्ड व्हेन वी हैव डिस्ट्रक्टिव, वी हैव डन डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ द कोल. It is below the ammonia liquor, that is ammonia consisting of water in it. Yes, Bete, what's the doubt you are having? Ma'am, इधर हम किस coke की बात कर रहे हैं? सर, ma'am जो coke हम पीते हैं. बेटे नहीं, वो coke थोड़ी ना, ये
व्हाट आर यू आस्किंग मी बेटे, ये कोक वो है इसमें कार्बन है वो तो लग गए, आपने तो पूरी साइंस ही रॉन्ग कर दी। ठीक है, अब हमने क्या किया, हमने कोल की डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करी, हमें कोल टार मिला उसमें से। अब कोल टार को भी हम आगे सेपरेट आउट कर सकते हैं, इन कोल टार में से भी डिफरेंट डिफरेंट बेटे केमिकल्स मिलते हैं, जैसे कि टोलवीन, ये सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं, ये आप स्टडी करोगे अभी तो आप याद कर लो, जैसे कि बेंजीन, जैसे कि फिनॉल। इफ आई एम फॉर्मिंग द स्ट्रक्चर ऑफ दिस कंपाउंड इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू लर्न, जस्ट आई एम राइटिंग दिस इज, इसे कहते हैं बेंजीन, इसे कहते हैं टोलवीन, इसे कहते हैं बेटे फिनॉल, यू हैवन टू लर्न द स्ट्रक्चर। तो ये केमिकल कंपाउंड्स हैं, दीज ऑल आर, आपने कभी जो हम कहते हैं ना फिनाइल यूज कर रहे हैं तो फिनॉल उसमें कंपोनेंट होता है, दैट इज अ केमिकल कंपाउंड। ठीक है, और ये और इंडस्ट्री में यूज होता है, जैसे पेंट वार्निशेस या प्लास्टिक इंडस्ट्री वगैरह में, ये सब कुछ में यूज होता है, दैट इज अवर कोल टार। सो अगेन आई एम शेयरिंग माय स्क्रीन सो यू कैन सी इट, द लास्ट स्लाइड। So coal tar is a black in color, it is thick, it is very bahut hi gandi smell hai iski. Okay, plus 19 C, what is their, theek hai, uses kya hai, they are used, I have tell you more compounds hame bahut sare milte hain iske ilawa, in the slide it is written here, industrial use, medicinal use, it is used in the dandruff, it is used in the combination of ultraviolet therapy, to ye sab ko uses hain. So got the point, any doubt you are having you can ask, and I am finishing my lecture now. Don't worry bete, ppt will be shared. Okay, now lecture I am